أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تمام تعریف اللہ کے لیے ہے اس کی تعریف کرتے ہیں اور اس سے مدد اور معافی طلب کرتے ہیں ہم پناہ مانگتے ہیں اللہ عز و جل کی خود کی برائیوں سے اور تمام برے کاموں سے جسے بھی اللہ کی ہدایت ملے اسے کوئی گمراہ نہیں کر سکتا اور جسے اللہ نے گمراہ کیا اسے کوئی ہدایت نہیں دے سکتا ہم گواہی دیتے ہیں کہ عبادت کا حقدار صرف اللہ ہے اور کوئی اس کا شریک نہیں اور گواہی دیتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے بندے اور رسول ہے اور اللہ اپنی سلامتی بھیجے اپنے آخری نبی پر ان کے اہل و عیال پر اور ان کے صحابہ پر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پچھلے ویک ہم لوگ ایک نئی سیریز شروع کیے ایک مسلمہ کی محبت اس میں ہم ازواجی زندگی کو لے کر جو ہے بہت اس میں ڈیٹیل میں ہم لیں گے ازواجی زندگی کے جو پہلو ہے اس کو قرآن اور سنت کی روشنی میں انشاءاللہ تعالی پچھلے سیشن میں ہم نے کچھ ہلکا پھلکا سا لیا تھا کہ کیا ہم کور کریں گے اس کورس میں اور پھر اس کے علاوہ پر ہم نے جو ہے سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ سے محبت ہونا چاہیے وہ ہم نے لیا لیکن اس چیز کو ہم کسی انسان سے اگر محبت ہو تو پھر اس کو ہم ڈینائی نہیں کر سکتے اور پھر وہ اس سے ہم بچ نہیں سکتے اس کو ہم اوائڈ نہیں کر سکتے یہ چیزیں ہم کافی ڈیٹیل میں لیے اور پھر کیا محبت کا اظہار ایک دوسرے کے لیے جو ہوتی ہے اس کو کرنا ہے یا نہیں کرنا ہے وہ ہم ڈسکس کر رہے تھے جس میں ہم نے یہ لیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک دفعہ پوچھا گیا کہ آپ کو سب سے زیادہ محبت کس سے ہے تو آپ نے بے جھجک سارے صحابہ اکرام کے سامنے اپنی بیوی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا نام لیا اور مردوں میں جب پوچھا گیا تو ان کے والد کا نام لیا گیا تو یہاں پر بیسیکلی بتانا میں یہ چاہ رہی تھی کہ اسپاؤز جو ہوتے ہیں ایک دوسرے کے لیے اسپاؤزز کو چاہیے کہ اپنی جو محبت ہے اس کا اظہار کرے اور محبت کا اظہار کرنا بہت ضروری ہے ٹھیک ہے اب یہاں پر ہم لوگوں نے لاسٹ سیشن میں لیا تھا کہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے لیے کیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے محبت کا اظہار کرتے تھے اور پھر ہم نے یہ بھی لیا کہ محبت بیماری نہیں ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے قرآن اور سنت میں کہ یہ کیا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے نشانیوں میں سے ہے اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے رحمت ہے اور سکون کا ذریعہ ہے تو جس کو اللہ تعالیٰ نے رحمت اور سکون کا ذریعہ اور اللہ کی نشانیوں میں سے بتایا ہے وہ بیماری نہیں ہو سکتی ہے بلکہ عشق بیماری ہے عشق جس میں انسان حلال اور حرام کے حدود کو بھول جاتا ہے صحیح اور غلط کا اس کو سینس نہیں ہوتا ہے ٹھیک ہے اور پھر ہم نے یہ بھی لیا کہ ہالی ووڈ بالی ووڈ کے سٹوریز لیلا مجنو کے سٹوریز ہمارے لیے انسپریشن نہیں ہونا چاہیے ہمارے لیے اگزامپلز نہیں ہونا چاہیے بلکہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا یا پھر دوسرے ازواج کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کیسی محبت تھی اور پھر ازواج مطہرات کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کیسی محبت تھی وہ ہمارے لیے اگزامپل ہونا چاہیے اور وہ ہمارے لیے انسپریشن ہونا چاہیے اب عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے لیے جو محبت تھی وہ ہم نے تو پچھلے سیشن میں ہم لوگوں نے وہ چیز لیا تھا اب آج ہم دیکھتے ہیں کہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کیسی محبت تھی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسے وقت پہ سپورٹ کیا تھا جب ان کے ساتھ کوئی اور مددگار نہیں تھا کھلے دل سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مشن میں وہ شامل ہوئی اور ہر طرح سے ان کو سپورٹ کیا عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کہتی ہے یعنی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے بارے میں کہ میں کسی بیوی سے اتنا جیلس نہیں ہوتی جتنا خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے وہ بار بار انہیں یاد کرتے یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے انتقال کے بعد بھی بار بار ان کو یاد کرتے ان کو اللہ نے جنت میں محل کی خوشخبری دی اس کا ذکر کرتے جب بھی کوئی بکری صبح ہوتی تو ایک حصہ ان کی سہیلیوں کو بھیجتے کئی بار وہ کہتی یعنی آپ صلی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتی کہ آپ ایسی بات کرتے ہو جیسے دنیا میں خدیجہ کے علاوہ کوئی عورت
है ही नहीं। मैंने आयशा रदी अल्लाह ताला अन्हा को बहुत जलन होती या फिर जेलस फील करती खदीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा से, क्योंकि उनके इंतकाल के बाद भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत उनको याद करते थे, उनकी सहेलियों को जो है खाना भेजते थे और इस तरह जो है उनको याद करते थे। एक बार तो आयशा रदी अल्लाह ताला अन्हा ने कहा कुरैश की उस बूढ़ी औरत में क्या था। जैसे कि आप सबको पता होगा कि खदीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा की आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से काफ़ी ज़्यादा उम्र थी, लेकिन फिर भी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खदीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा से बहुत प्यार करते थे और उनको बहुत याद करते थे। तो आयशा रदी अल्लाह ताला अन्हा को यह होता था कि वो बूढ़ी औरत में ऐसा किया है, क्योंकि ये तो जो है कम उम्र की थी, वर्जिन भी थी, तो फिर ऐसा क्या था उनमें जो उनको याद करती थी। और जो है लेकिन बात यह है कि आयशा रदी अल्लाह ताला अन्हा से भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मोहब्बत थी और इनसे किससे खदीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा से भी मोहब्बत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को थी। एक तो यह है कि इस सवाल का जवाब जब आयशा रदी अल्लाह ताला अन्हा ने पूछा कि उस बूढ़ी औरत में क्या है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया वो मेरे बच्चों की माँ है। तो अब आप देखिए इससे क्या पता चलता है, जब इंसान यानी औरत जो है किसी मर्द के बच्चों की माँ बन जाती है तो बेइंतहा उसको मोहब्बत हो जाती है। फिर वो मुझ पर जब ईमान लेकर आई जब सब ने इनकार किया, तो फिर औरत का मर्द को सपोर्ट करना ये भी मर्द के लिए मोहब्बत का एक बहुत बड़ा रीज़न होता है। फिर जब लोगों ने इनकार किया और मुझे झुटलाया, मेरी सच्चाई को उसने कबूल किया, जब मैं थक गया उसने माल और हर चीज़ से मेरी मदद की। इस वजह से आप देखिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खदीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा से कितनी मोहब्बत थी। उन्हें खदीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा उनके ऊपर ट्रस्ट करती थी, उन पर यकीन करती थी, उनके ऊपर ईमान लेकर आई, उनको हर तरह से सपोर्ट किया। तो एक औरत की सिफत ऐसी होना चाहिए। यानी आप देखिए लुक्स एज डजेंट मैटर। यूजुअली इंसान समझता है कि बहुत खूबसूरत औरत है तो उसके पीछे मर्द है, या उसकी बीवी बहुत खूबसूरत है तो उसको पकड़ कर रख सकती है, नहीं, या फिर कम उम्र की, नहीं। आप खदीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा उनसे कई ज़्यादा उम्र में बड़ी थी, लेकिन उनकी मोहब्बत की वजह क्या थी कि वो उनकी बच्चों की माँ थी, वो उनको ट्रस्ट करती थी, वो उनको हर तरह से हेल्प करती थी। तो इस तरह अगर औरत का किरदार होगा और अगर शौहर के तरफ जो है औरत की इस तरह का रवैया होगा तो ऑटोमेटिकली मर्द जो है उससे मोहब्बत करेगा। अब आजकल हमारे माशरे में मैं एक जनरल बता रही हूँ कि यूजुअली होता यह है कि औरत का ये होता है कि नहीं, मैं जो है तुम्हारे ससुराल वालों को नहीं बर्दाश्त करूँगी, या फिर तुमको ऐसे नहीं सपोर्ट करूँगी, अपना माल का हिसाब अलग रखती है, हमेशा अपने शोहर को अपने घर वालों से, अपने मायके वालों से जो है कंपेयर करती है। तो फिर ऐसे में शोहर को मोहब्बत कहाँ से होगी, मुझे बताइए। फिर बच्चे कम से कम होना, शादी से के पहले दिन तो पहले कुछ दिन तो बच्चे ही नहीं होना, तो कहाँ से वो कनेक्शन, कहाँ से वो मोहब्बत इस्टेब्लिश होगी, मुझे ये बताइए। तो ये एग्ज़ाम्पल हमारा होना चाहिए, ये इंस्पिरेशन हमारे लिए, ये मोहब्बत होना चाहिए। तो एज, आगे मैं धीरे धीरे बहुत सारी चीज़ें लूँगी, एज हो, खूबसूरती हो, रिझाना हो, ये सब सेकेंडरी चीज़ें होती है, लेकिन औरत का किरदार, औरत का रवैया, वो कैसे पेश आती है, वो कैसे अपने आप को यानी पूरा एक शौहर के लिए डेडिकेट कर देती है, वो सारी चीज़ें होती है एक बॉन्ड डेवलप करने के लिए और एक रिश्ता कायम करने के लिए। अब रही बात आयशा रदी अल्लाह ताला अन्हा और खदीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा, दोनों से मोहब्बत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को थी, लेकिन अलग अलग वक्त की बात है। खदीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा अपने वक्त में बहुत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से करीब थी और बहुत मोहब्बत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनसे थी, और आयशा रदी अल्लाह ताला अन्हा अपने वक्त में उनसे जो है बहुत मोहब्बत थी। अलबत्ता दूसरी बीवियों से कंपैरेटिवली, दूसरी अजवाज से कंपैरेटिवली आयशा रदी अल्लाह ताला अन्हा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत महबूब के लिए बहुत महबूब थी। तो बजाय ये बॉलीवुड हॉलीवुड की स्टोरीज़ को से इंस्पायर होना होने के बजाय, हमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में उनकी बीवियों से क्या तरीक़ा था, अजवाज का उनसे क्या मामला था, उससे सबक लेना है। उनकी मोहब्बत हमारे लिए एग्ज़ाम्पल होनी चाहिए। निकाह निस्व दीन है, हाफ दीन है, ठीक है। हदीस में आता है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब बंदा निकाह करता है तो आधा दीन मुकम्मल हो जाता है, फिर उसको चाहिए कि वो बाकी आधे के मामले में अल्लाह ताला से डरे। इस हदीस का क्या मतलब है, यानी निकाह निस्फ दीन है, इस हदीस का क्या मतलब है?
अब आप देखिए कि निकाह नस्फ दीन है, क्या मतलब है इसका? यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जब बंदा निकाह करता है तो नस्फ यानी हाफ दीन मुकम्मल हो जाता है, फिर उसको चाहिए कि बाकी आधे से करे। यानी इस हदीस का मतलब यह है कि दीन के कमाल को इंसान पहुंच जाता है, यानी दीन की अच्छाई को करीब से देखता है। निकाह तर्क करना या फिर निकाह नहीं करना या निकाह से दूर रहना, ये दीनदारी नहीं है। यानी यहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं कि निकाह से तुम तक़वे के और करीब पहुँचते हो, क्योंकि तुम्हारी निगाहें बच जाती है। यानी निकाह जब इंसान करता है तो क्या होता है, उसकी निगाहें बच जाती है गुनाह से, फिर निगाहों से माशरा भी बच जाता है और दूसरी औरतें भी जो है बच जाती है, फिर इंसान फहश से गुनाह से बच जाता है, और फिर जब नफसानी ख्वाहिश यानी सेक्सुअल डिज़ायर्स एक हलाल तरीक़े से पूरी हो जाती है तो अंदर की बेचैनी इंसान की ख़त्म हो जाती है, एक सुकून इंसान को मिल जाता है, तो फिर बाकी की आधी जो चीज़ें हैं उसको इंसान संभाल लेता है। क्योंकि माशरे में जितनी बीमारी जितने जो है गुनाह हैं, अगर आप देखेंगे तो मैक्सिमम गुनाह जो है सेक्स से रिलेटेड या फहश से रिलेटेड जो है होते हैं। अगर इंसान जो है इन चीज़ों को कंट्रोल कर लेता है, वो एक जायज़ तरीके से जो है पूरी हो जाती है, तो फिर बाकी आधे पर इंसान क्या कर सकता है, कॉन्सेंट्रेट कर सकता है। इस वजह से निकाह क्या है, नस्फ दीन है। निकाह मर्द और औरत के बीच का कॉन्ट्रैक्ट है जिससे एक दूसरे के से जो है फ़ायदा जो उठाना है वो हलाल तरीके से इंसान उठाता है। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन इज, आर मेन एंड वेमेन इक्वल? क्योंकि आजकल जो एक कॉन्सेप्ट है और वेस्ट का जो इम्पैक्ट है कि मर्द और औरत बराबर है, तो अब मैं आपसे यहाँ पर सवाल करती हूँ, क्या मर्द और औरत बराबर है? तो ये जो है औरत को कभी पीछे नहीं रहना चाहिए, औरत को मर्द के बराबर होना चाहिए, औरत जो है मर्द से कुछ कम नहीं है, ये एक वेस्टर्न सोच और वेस्टर्न ज़हनियत का एक हम पर ऐसा असर हो गया है कि हम इन डिफरेंसेस को एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं कि औरत और मर्द में कोई फ़र्क नहीं है। क्या वाकई में औरत और मर्द में कोई फ़र्क नहीं है? अगर मैं आपसे कहूँ तो औरत और मर्द में फिज़िकल डिफरेंसेस है, औरत और मर्द जो है फिज़िकली एक नहीं है। मेन एंड वेमेन जो है दे आर डिफरेंट। औरत मर्द के बराबर है, बराबर है, बराबर है, और औरत को किसी चीज़ में पीछे नहीं रहना चाहिए। इस सोच की वजह से, विमेन राइट्स की वजह से, इक्वल स्टेटस ऑफ विमेन की वजह से, यानी इन चक्करों में औरत जो है ना मर्द रह रही ना औरत रह रही। औरत जो है औरत की फेमिनिटी वो लूज कर चुकी है, अगर मैं कहूँगी तो ये भी ज़्यादा रूड या ज़्यादा बोल्ड स्टेटमेंट नहीं होगा कि द वुमेन दे हैव लॉस्ट देयर फेमिनिटी इटसेल्फ। क्योंकि औरत को मर्द के बराबर होना है, औरत को जो है किसी से कम नहीं होना है। यहाँ पर मेन एंड वुमेन आर डिफरेंट, मैं जो आपको कह रही हूँ, तो इसका ये बिल्कुल बिल्कुल भी मतलब नहीं है कि वुमेन आर इन्फीरियर टू मेन। मैं ये बिल्कुल नहीं कह रही हूँ कि औरत मर्द से कमतर है। मैं यहाँ पर जो है बताना चाह रही हूँ कि औरत मर्द से कमतर नहीं है, लेकिन औरत मर्द भी नहीं है। औरत जो है मर्दों से डिफरेंट है, वो अलग है, और ये चीज़ हमको एक्सेप्ट करना चाहिए। ये चीज़ हमको एक्सेप्ट करना चाहिए कि फिज़िकली वुमेन आर डिफरेंट फ्रॉम मेन, ठीक है, डिफरेंट जो है फ्रॉम मेन। अल्लाह की नज़र में अमल के एतबार से औरत और मर्द इक्वल है। कई जो है क्या कहते हैं अपने क़ुरान में आयात है जहाँ पर कहा गया है कि औरत चाहे कोई अमल मर्द करो या औरत, अल्लाह की नज़र में अमल के हिसाब से, अमाल के हिसाब से दोनों के अमाल इक्वल होंगे। लेकिन कई जगह जो है ये भी कहा गया है कि मर्दों को औरतों का ख्याल रखो, वो उनके कवाम है, वो हम धीरे धीरे इंशाल्लाह लेंगे। लेकिन अमल के एतबार से, अजर के एतबार से, अल्लाह के नज़र में औरत और मर्द जो है बराबर है, और दोनों को जो है बराबर अजर दिया जाएगा। लेकिन फिज़िकल डिफरेंसेस औरत और मर्द में
है, दे आर डिफरेंट. ऐसा नहीं है कि एक इन्फीरियर है या एक सुपीरियर है, लेकिन दे आर डिफरेंट. और ये डिफरेंसेस को हमें एक्सेप्ट करना चाहिए, ना कि सिर्फ एक्सेप्ट करना चाहिए बल्कि इनको अंडरस्टैंड भी करना चाहिए ताकि हम एक दूसरे के रिश्ते को समझें. यूजुअली क्या होता है कि मर्द औरत को समझता नहीं है और औरत मर्द को नहीं समझता. तो मर्द अपने सोच से, अपनी ज़हनियत से और अपने कह सकते हैं ग्लासेस से औरत को देखता है, और औरत अपने जो है नज़रिए से, अपनी सोच से और अपने तरीक़े से जो है वो मर्द को देखती है. लेकिन अल्लाह ताला ने जो फितरी फ़र्क रखा है मर्द और औरत के बीच में, उसको हमें समझना है, उसको हमें अंडरस्टैंड करना है. और सामने वाला अगर कोई उसका कोई बिहेवियर है, उसका कोई डिसीशन है, उसका कोई जो है रवैया है, तो वो क्यों है, उसके पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम सोचेंगे तो हमारी ज़िंदगी बहुत आसान हो जाएगी इंशाल्लाह ताला. तो एक खुशहाल शादीशुदा ज़िंदगी के लिए ये डिफरेंसेस को समझना, इनका इल्म होना, इनको एक्सेप्ट करना, ये हमारे लिए बहुत ज़रूरी है. ये हम समझेंगे तो हम एक दूसरे के हुकूक़ अदा करेंगे, हुकूक़ अदा करने में हमारे लिए आसानी भी होगी, और इंशाअल्लाह ताला इसको हम समझेंगे तो बेहतरीन तरीक़े से जो है समझ के फिर सुन्नत जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की थी, और क्यों आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे करते थे, यहाँ पे मर्दों को क्यों हुक्म दिया गया, या उनको क्यों जो है कोई अगर मुकाम दिया गया, या उनको क्यों जिम्मेदारी दी गई, और औरत को उसके डिफरेंसेस, उसके हिसाब, उसके नेचर, उसकी फितरत के हिसाब से उसको क्या मुकाम दिया गया, क्या जिम्मेदारियाँ दी गई, ये हम समझेंगे. सबसे पहले मर्द और औरत में डिफरेंस ये है कि मर्द बहुत रिजिड होते हैं और औरत बहुत एकोमोडेटिव होती है. मर्द जो है जल्दी जल्दी जो है उनका जहन में जो बात होती है वो जल्दी जल्दी चेंज नहीं करते, चाहे वो व्यूज़ हो या चाहे वो कोई बात अपने माइंड में अगर वो कोई सेट कर ले. एक बार माइंडसेट उनका बन जाता है तो फिर सेकेंड टाइम कोई और बात उनको सुनना नहीं है, बिकॉज़ दे आर वेरी रिजिड. और ये जो है अल्लाह ताला ने नेचुरली उनके अंदर ये चीज़ रखी है. ऐसा नहीं है कि दे शो दिस रिजिडिटी ओनली टू देयर वाइव्स, और दे शो देयर दे आर रिजिड ओनली विद देयर फैमिली, ऐसा नहीं है. हर मर्द को आप ले लीजिए, और ये नेचुरल चीज़ है हर मर्द के अंदर कि हर मर्द रिजिड होता है. वो जो है एक बार वो कोई फैसला कर लेता है, या एक बार जब वो कोई बात कह देता है तो देट विल बी फाइनल. लेकिन औरत क्या होती है, वो बहुत एकोमोडेटिव होती है. अब उसको ऐसा होता है, अच्छा ऐसा तो ठीक है, लेकिन थोड़ी देर के बाद वो ओके कहती है, लेकिन थोड़ी देर के बाद जो है उसका माइंड चेंज हो जाता है. अब आप बाज़ार भी जाएंगे तो बाज़ार में एक चीज़ दिखती है तो औरत को पसंद आती है, फिर उसके बाद होता यह है कि थोड़ी देर के बाद कोई और चीज़ उसको पसंद आती है तो फिर वो अपना माइंड चेंज कर लेती है. लेकिन मर्द ऐसा नहीं होता है, और ये नेचुरल फितरी चीज़ अल्लाह ताला ने मर्द और औरत के अंदर रख दी है. मर्द जानबूझ के औरत के साथ रिजिड नहीं होते, या फिर औरत जानबूझ के अपना माइंड बार बार चेंज नहीं करती है. ये एक नेचुरल डिफरेंस ने अल्लाह ताला ने मर्द और औरत के बीच में रख दिया है. ये जो मर्दों में रिजिडिटी है और औरत में एकोमोडेटिव होने की जो सलाहियत है, एकोमोडेट करने की जो सलाहियत है, इस वजह से अल्लाह ताला ने मर्दों को औरत के ऊपर अवाम बनाया है. जैसे सूरह निसा आयत नंबर 34 में अल्लाह ताला बताते हैं, अर्रिजालु कव्वामून अलन निसा, मर्दों को अल्लाह ताला ने औरतों के ऊपर कवाम बनाया है, क्योंकि उनकी इस रिजिडनेस या बार बार चेंज नहीं होने की वजह से अल्लाह ताला ने उनको औरतों के ऊपर कवाम बनाया है. क्योंकि औरतें क्या होती है, घड़ी में तोला घड़ी में मासा, थोड़ी देर पहले रोती होती है, उसके बाद थोड़ी देर बाद हंसती होती है. फिर औरत की ये जो सलाहियत है, अकोमोडेट भी ईज़िली कर लेती है. जैसे औरत क्या होती है, ससुराल में जाकर ईज़िली एडजस्ट हो जाती है, घुल मिल जाती है. लेकिन जब ये मर्द अपने ससुराल में जाते हैं तो वो
कंफर्ट लेवल महसूस नहीं करते या फिर वो ऐसे कंफर्टेबल नहीं होते जैसे औरत अपने ससुराल में होती है। तो अल्लाह ताला ने मर्दों को बनाया ही इस तरह है। यानी अगर मर्द आकर ससुराल में थोड़े नखरे करता है या कंफर्टेबल नहीं फील करता है, इट्स नॉट कि वो जो है कुछ दिखा रहा है या कुछ शो कर रहा है। अब आप कहेंगे कि मैं तो इतनी आसानी से जो है आपके पास घर आके सेटल हो जाती हूँ और एडजस्ट कर लेती हूँ, आप इतने नखरे दिखाते हैं मेरे घर आकर। इट्स नॉट लाइक कि वो नखरे दिखाते हैं, अल्लाह ताला ने उनकी फितरत में रख दिया है। इट्स नॉट कि वो सिर्फ ससुराल में आकर जो है कम्फर्टेबल फील नहीं करते, बट इट्स ऑल्सो कि वो बाज़ार जाते हैं तो उनको एक चीज़ पसंद आती है तो वो ले लेते हैं धीरे धीरे अपना, यानी थोड़ी थोड़ी देर के बाद जो है वो अपना माइंड चेंज नहीं करते। तो अल्लाह ताला ने ये एक फितरी चीज़ मर्दों के अंदर और औरतों के अंदर रख दी है। तो अल्लाह ने मर्दों को बनाया ही इस तरह है और इस वजह से कवाम भी बनाया है और इस और औरतों में कहीं भी एडजस्ट करने और एकोमोडेट होने की क्वालिटी रखी है। इसलिए अल्लाह ताला ने फरमाया है फस्सालिहातु क़ानितातु हाफिज़ातु लिलग़ैब। अल्लाह ताला ने औरतों को जो है मर्दों के लिए उनको ओबे करना, उनको जो है उनको फरमा बरदार होने का हुक्म दिया है। ये एक शादीशुदा ज़िंदगी की चाबी है। आप याद रखिए कि औरत को चाहिए कि वो मर्द को कवाम एक्सेप्ट करे। कुछ औरतें बहस करती हैं कि क्यों आप हेड ऑफ़ द फैमिली क्यों होना चाहिए या फिर आप कवाम क्यों होना चाहिए, या आप फिर कहती है कि आप कौन से ज़माने की बात कर रहे हैं। अब आप देखिए, जब कोई आप ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हैं तो आप क्या एक हेड एक्सेप्ट नहीं करते? आप देखिए, आप कोई ऑफिस में काम कर रहे हैं तो क्या आपका कोई हेड नहीं होता? आप जो है कोई कंपनी में काम कर रहे हैं तो क्या हेड नहीं होता? आप जो है स्कूल में पढ़ रहे हैं या कॉलेज में पढ़ रहे हैं तो फिर क्या आपका कोई प्रिंसिपल या हेडमास्टर या हेडमिस्ट्रेस नहीं होती? तो आप देखिए, तो फिर घर का अगर हेड हस्बैंड है तो उसमें क्या प्रॉब्लम है, उसमें कौन से ज़माने की बात है? अब हम कोई एक ऑर्गेनाइजेशन में वर्क कर रहे हैं तो हम ये नहीं कहते कि ओके फाइन, कौन से ज़माने की आप बात कर रहे हैं कि एवरीबडी शुड बी हेड। नहीं, समबडी हैज़ टू बी हेड ताकि सबको लेकर चले और रिस्पॉन्सिबिलिटी उसके ऊपर हो और फाइनल डिसीशन हेड का होता है। और कोई भी पोजीशन या कोई भी डिजिग्नेशन के लिए इंसान को जो है डिज़र्विंग क्वालिटीज़ भी होनी चाहिए। और यहाँ पर घर के को लीड करने के लिए, घर का हेड बनने के लिए एक क्वालिटी ये होनी ज़रूरी है कि अपना माइंड बार बार चेंज नहीं करे, फर्म हो और रिजिड हो। और इसके लिए ये क्वालिटी मर्दों में होती है जिसकी वजह से अल्लाह ताला ने उनको कवाम बनाया है, उनको जो है हेड बनाया है फैमिली का। इसको हमें बहुत अच्छी तरीके से एक्सेप्ट करना चाहिए, इसको जो है रियलाइज़ करना चाहिए। और ये जो है मुश्किल बात नहीं है कि मर्द को अपना अपने घर का हेड ऑफ़ द फैमिली जो है माने, एक्सेप्ट करे और उनकी इताअत करे। ये कोई मुश्किल बात नहीं है क्योंकि अल्लाह ताला ने औरत के अंदर एडजस्ट होने की, एकोमोडेट करने की क्वालिटी को रख दी है। ये वेस्टर्न इम्पैक्ट या उनकी सोच या गैर कौम की सोच जो है हमारे दिमाग को बिगाड़ दिए हैं जिसकी वजह से हम उनको कवाम एक्सेप्ट नहीं करते। देन सेकेंड चीज़, मेन थिंक विद देयर माइंड्स, वेमेन थिंक विद देयर हार्ट। आदमी जो है दिमाग से सोचते हैं और औरत जो है दिल से सोचती है। आदमी जो है जब दिमाग से सोचता है तो वो प्रोज कॉन्स रीज़न सारी चीज़ों को सामने रख कर सोचता है। हम क्या करते हैं, मर्दों को बोलते हैं कि आपको तो दिल ही नहीं है, आप तो सोचते ही नहीं। लेकिन ये अल्लाह ताला ने एक नेचुरल चीज़ मर्दों के अंदर रखी है कि मर्द दिमाग से सोचते हैं और औरत दिल से सोचती है। औरत बहुत इमोशनल होती है, थोड़ा सामने आकर कोई रो दिए, कोई मीठी मीठी बातें कर दिए। यानी अब आप एक दुकानदारी देखिए कि ऐसी बातें कर औरत को बेवकूफ़ बनाता है, तो हम क्या, ये एक एग्ज़ाम्पल है, आप अपने आप को टटोल कर देखिए कि हम समझ ही नहीं सकते कि कब हमको कौन बेवकूफ़ बना दिया, कब हमको कौन इमोशनल कर दिया, कौन जो है कब जो है क्या कहते हैं अपने रो धोकर इमोशंस में हमको बहा कर लेकर चला गया। बिकॉज़ वुमेन थिंक विद देयर हार्ट्स, दे डोंट थिंक विद देयर माइंड्स। हालांकि आई एम नॉट सेइंग कि वुमेन डोंट हैव माइंड, दे डू हैव माइंड, बट दे वर्क विद देयर हार्ट। इवन मेन दे हैव हार्ट बट
they work with their heads. तो ये अल्लाह ताला ने रखा. और ये ना हम बहुत टाइम ऐसे होता है कि लेटर ऑन वी रियलाइज, लेटर ऑन हम जो है समझते हैं इस बात को कि अरे मैं जब क्यों उनके बातों में आ गई थी, बिकॉज वी आर वेरी इमोशनल. इसलिए भी अल्लाह ताला ने मर्दों को औरतों के ऊपर कवाम बनाया है, क्योंकि फैमिली के बड़े बड़े जो डिसीशंस होते हैं वो दिमाग से सोच कर लेना होते हैं, इमोशंस में बहकर लेना नहीं है. समझ में आई बात कि बड़े बड़े जो डिसीशंस है वो दिमाग से सोच कर लेना है, बल्कि दिल से या फिर इमोशंस में बहकर नहीं लेना है. तीसरी चीज़ है कि एक फिज़िकल डिफरेंसेस में मेन आर फिज़िकली वेरी स्ट्रॉन्ग और वेमेन आर वेरी अट्रैक्टिव बट दे आर फिज़िकली वीक. अब आप देखिए कुश्ती लड़ने के लिए मर्द और औरत में अगर कुश्ती होगी तो मर्द जीतेगा या औरत जीतेगी? डेफिनेटली मर्द जीतेगा. इस क्वालिटी की वजह से अल्लाह ताला ने इनको सिर्फ कवाम ही नहीं बनाया है, लेकिन इनकी यानी जैसे कहते हैं ना कि विद ग्रेट पावर कम्स द ग्रेट रिस्पॉन्सिबिलिटी, तो अल्लाह ताला ने उनको कुव्वत दी, अल्लाह ताला ने उनको फिज़िकली स्ट्रॉन्ग बनाया और अल्लाह ने उनको औरतों की तमाम ज़रूरियात की जिम्मेदारी भी दी, रिस्पॉन्सिबिलिटी भी दी. औरतों का खाना पीना पहनना ओढ़ना और घर के सारे जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं वो अल्लाह ताला ने क्या किया, मर्द को दिए. एक बार फ्यू सेकेंड्स लीजिए और अपनी नज़र घुमाकर अपने घर में, क्योंकि आई अज्यूम कि आप सब अपने अपने घर में बैठकर ये सुन रहे होंगे, तो एक बार अपनी नज़र घुमाकर अपने घर में देखिए जो तमाम ऐश इशरत का आराम का सामान है, जो तमाम ऐश इशरत का सामान है ये उनकी हार्ड वर्क, राइट फ्रॉम द ब्लैंकेट टू एसी टू एवरीथिंग उनके हार्ड वर्क का नतीजा है जो हम तक पहुंचा है. ये उनका खून पसीने की कमाई है. अब आप अगर बुक में नोट्स लिख रहे हैं, अगर आप पेन से कुछ लिख रहे हैं, या फिर अगर आप ये लैपटॉप या टैबलेट या मोबाइल पर जो है ये सुन रहे हैं, या फिर जो इंटरनेट कनेक्शन की मंथली बिल पे हो रही है ये सारी उनकी खून पसीने की कमाई है. एक बार सोच के देखिए कि ये सारी उनकी खून पसीने की कमाई है. औरतें फिज़िकली वीक होती है, बाहर की भाग दौड़ उनको सूट नहीं करती, तो घर की छाँव में, घर की ठंडक में, घर के आराम और सुकून में जो वो कर सकती है वो जिम्मेदारियां औरत को दी गई हैं. और मर्द आप देखिए कि आज टेम्परेचर कितना है, आप देखिए स्पेशली जो गल्फ़ कंट्रीज़ में बाहर है और यहाँ पर टेम्परेचर 40 प्लस जा रहा है बाहर, और अगर आप कहीं और है जहाँ पर ठंडी है तो बाहर आप देखिए कितने रिजिड कंडीशंस है, एनवायरमेंटल कंडीशंस आप देखेंगे. तो इतने कंडीशंस में वो लोग बाहर गए हैं, सब मेहनत किए हैं, तब आकर हम सुकून से जहाँ बैठे हुए हैं वहाँ बैठे हुए हैं. अल्हम्दुलिल्लाह, सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह. इस वजह से सूरह निसा आयत नंबर 34 में अल्लाह ताला अर्रिजाल कवामून अला निसाई, उसमें आगे अल्लाह ताला ने क्या फरमाया, बीमा फद्दलल्लाहु बादहुम अला बाद, बवजह इसके कि अल्लाह ताला ने फजीलत दी उनमें से बास को बास के ऊपर, व बीमा अनफकू मिन अमवालिहिम, और बवजह इसके कि उन्होंने वो खर्च करते हैं अपने मालों में से. यानी आप देखिए कि मर्द को अल्लाह ताला ने हेड ऑफ़ द फैमिली कवाम इसलिए बनाया है क्योंकि अल्लाह ताला ने उनको फिज़िकली स्ट्रॉन्ग बनाया है, वो दिमाग से सोचते हैं, वो इमोशनल नहीं होते हैं. और फिर अल्लाह ताला ने आगे ये भी बता दिया कि क्योंकि वो औरतों के ऊपर अपना माल खर्च करते हैं, जिसकी वजह से अल्लाह ताला ने उनको क्या किया कि कवाम बनाया. सूरह अहज़ाब आयत नंबर 33 में अल्लाह ताला ने फरमाया है, वक़र नफ़ी बुयूतिकुम, और अपने घरों में करार से रहो. क्योंकि औरत को अल्लाह ताला ने जो है घर में सुकून से, ठंडक से में जो है जो उनके ऊपर ज़िम्मेदारियां हो सकती है वो ज़िम्मेदारियां अता की और फिर जो है घरों में रहने के लिए कहा. अच्छा, अब जो है औरत के लिए सबसे बेहतरीन जगह घर है. जैसे अभी जो है हमने सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 33 में लिया, वक़र नफ़ी बुयूतिकुम, और अपने घरों में करार से रहो. तो औरत के लिए सबसे बेहतरीन जगह है और हाउसवाइफ होने के शादी में कुछ पॉजिटिव पॉइंट्स, कुछ जो है फ़ायदे होते हैं, मैं जिनको यहाँ पर डिस्कस करना चाहती हूँ.
क्योंकि मैं इसलिए डिस्कस करना चाहती हूँ क्योंकि अक्सर जो है, फिर मैं वही कहती हूँ कि वेस्ट का जो इम्पैक्ट है, नई नई बात हमें बाहर काम करना चाहिए या फिर प्रोफेशनल जो होती हैं या फिर बाहर जो काम करने वाली औरतें होती हैं उनको जो है एक अलग नज़रिए से देखा जाता है, हाउसवाइफ्स को अलग नज़रिए से देखा जाता है, लेकिन शादीशुदा ज़िंदगी में बहुत सारे फ़ायदे हैं हाउसवाइफ होना। अच्छा, मैं ये नहीं कह रही हूँ कि हाउसवाइफ होना ही चाहिए, कुछ एक्सेप्शनल केसेस है जहाँ पे सम वुमेन अल्लाह ताला ने उनको ब्लेस किया है कि दोनों चीज़ें आराम से हैंडल कर सकती है, दोनों चीज़ें आराम से वो कर सकती है, या अल्लाह ताला की तरफ से मना नहीं है, ज़रूरत के तहत औरत जो है घर के बाहर जाकर काम कर सकती है, लेकिन औरत के लिए सबसे बेहतरीन जगह उसका घर है। क्यों? क्योंकि सबसे पहले आप देखिए, अननेसेसरी हलाकत में डालना, अभी देखिए कि हम थोड़ी देर पहले लिए कि औरत फिज़िकली वीक होती है, जैसे मर्द धूप में भाग दौड़ कर सकते हैं, औरत नहीं कर सकती है भाग दौड़। तो अब आप देखिए, अननेसेसरीली अपने आप को औरत अगर जो है ज़िद करती है कि मुझे घर के बाहर जाकर काम करना है, तो अननेसेसरीली अपने आप को हलाकत में डालती है और उसके फितरत के अगेंस्ट है। यानि अगर कोई 10 kg वेट उठा सकता है, तो अपने आप के ऊपर जो है 15-20 kg वेट उठाने की जिम्मेदारी वो खुद उठा रहा है। तो जब अल्लाह ताला ने फिज़िकली उसको उतना स्ट्रांग नहीं बनाया है, तो इस तरह अननेसेसरीली हलाकत में अपने आप को डालना, ये बेकार, अपने आप को जो है एक उसमें डाल रहे हैं। हाँ, एक नेसेसिटी की तौर पर या ज़रूरत की तौर पर अगर घर के बाहर औरत जाती है तो फिर कोई उसमें मसला नहीं है, लेकिन शादीशुदा ज़िंदगी में घर पे स्टे करना, ये इसके थोड़े एडवांटेजेस हैं। अक्सर आदमी जो है प्रेफर करते हैं कि उसकी बीवी घर पर रहे, और ये बहुत सारे आदमी और स्पेशली हमारे मुस्लिम माशरे में जो है बहुत सारे मर्द ऐसे हैं जो ये प्रेफर करते हैं कि उनकी बीवी जो है घर में रहे। तो अब ये होता है कि ये क्यों जो है प्रेफर करते हैं, क्योंकि वो जो है, एक तो ये है कि औरत फितनों से बच कर रहेगी और फिर गैर महरम मर्दों से इंटरेक्शन नहीं होगा, क्योंकि अब आप देखिए कि जितने ज़्यादा लोगों से मिलेंगे और स्पेशली जो है घर के बाहर का जो माहौल होता है वो कहीं ना कहीं ऐसे होता है कि अब एक मेंटल एक वो भी होता है, प्रेशर होता है, क्योंकि काम का प्रेशर जो होता है, एक वो प्रेशर में औरत क्या करने लगती है, फिर घर के ऊपर बच्चों के ऊपर नहीं कॉन्सेंट्रेट कर सकती, छिड़छिड़ी हो जाती है। तो इस तरह जो है अननेसेसरीली अपने आप को हलाकत में डालना, फितने में डालना, फिर गैर महरम मर्दों से इंटरेक्ट करना, तो उसकी वजह से जो है एक फितनों में घिरी जाती है औरत। तो ये सब चीज़ों से बचाने के लिए मर्द अक्सर प्रेफर ये करते हैं कि औरत जो है घर पर स्टे करे। तो यहाँ पर देखिए कि मर्द की इतात में भी आएगा, क्योंकि आप अक्सर मर्द ये प्रेफर करते हैं कि घर औरत घर पर रहे। फिर अगर बीवी जो है घर पे स्टे करती है, तो इससे मियाँ बीवी का रिलेशन स्ट्रॉन्ग भी होता है। मैं आपको ये, मैं कुछ केसेस एक्सेप्शनल होंगे जहाँ पर कुछ मर्द जो है अकोमोडेट कर लेते हैं, कुछ मर्द जो है समझ जाते हैं, लेकिन जनरल बात मैं बता रही हूँ, यूजुअली ये होता है कि मर्द पसंद नहीं करते कि उनकी बीवियाँ या फिर उनकी जो औरत है वो क्या करे, बाहर जाए, इंटरेक्ट करे, गैर महरम से मिले या फितनों में पड़े। वो उनको प्रोटेक्ट करना चाहते हैं, क्योंकि औरत मर्द की फितरत में अल्लाह ताला ने औरत को प्रोटेक्ट करने की एक क्वालिटी रखी है। तो औरत को वो प्रोटेक्ट करने के लिए घर के बाहर मत जाओ या फिर जॉब मत करो, और फिर अल्लाह ताला ने मर्दों में ये क्वालिटी रखी है कि वो औरत की ज़िम्मेदारी खुद लेना चाहते हैं। तो क्योंकि अल्लाह ताला जो है उनको खुद ज़िम्मेदारी जो है उनकी उठाना चाहते हैं, ये सलाहियत ये क्वालिटी नेचुरली उनके अंदर है, इस वजह से भी वो औरत को जो है क्या करते हैं, जॉब करने से मना करते हैं। फिर मियाँ बीवी का रिलेशन स्ट्रॉन्ग कैसे होगा, ये कैसे होगा, क्योंकि सबसे पहली चीज़ ट्रस्ट, कि शी इज़ होम एंड नॉट इंटरेक्टिंग विद एनी मेल्स। तो अब शैतान क्या है, एक मर्दों के अंदर एक दिमाग ख़राब करने वाली चीज़ डाल देता है कि देखो ये बाहर जा रही है, फुला मर्द से मिल रही है, फुला जगह जाके इंटरेक्ट कर रही है, पता नहीं किस किस से मिल के क्या क्या कर रही। तो अब जो है ख़ुद ही औरत घर में रहेगी तो मर्द, अरे ये तो किसी से मिल ही नहीं रही है, तो फिर कहाँ जाएगी वो औरत, वो कहीं पर भी नहीं जाएगी। तो उसको जो है एक
खुद ही एक ट्रस्ट होता है कि नहीं, शी हैज़ डेडिकेटेड हर लाइफ फॉर मी और वो मेरे लिए रह रही है, तो फिर मुझे परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है, और शैतान जो है इस तरह उनको भटकाता नहीं है. और फिर थकान नहीं होती बिकॉज एंड दिस इज़ वेरी ट्रू, क्योंकि जब मैं जॉब करती थी तो इतना थक जाती थी कि शाम में आकर हस्बैंड मुझसे इतनी चीज़ें शेयर करना चाहते थे कि ऑफिस की बातें, अब बताते हैं, हर एक हस्बैंड बताता होगा या कुछ नहीं भी बताते, सब तो सबका जो है नेचर डिफरेंट होता है, लेकिन जब वो मुझसे डिस्कस करना चाहते थे कि आज ऑफिस में ये हुआ वो हुआ, तो मैं इतना थक जाती थी कि अल्लाह बस अब जॉब का ही इतना हो गया कि आई डोंट वांट टू डिस्कस एनीथिंग विद यू, बस अब छोड़ दो, अब नहीं डिस्कस करो. थक जाती थी मेरी तबीयत, क्योंकि सुबह फिर सुबह की फिक्र होती थी कि अब सुबह ये करना है, सुबह वो करना है, सुबह की यानी भाग दौड़ के उसमें ना, फिर ऐसा होता था कि बाज़ वक्त मैं जब जाती थी तो ऐसा लगता था कि अल्लाह कुछ ऐसा काम हो कि हफ्ते में एक दो दिन जाने वाला हो और रोज़ जाने वाला नहीं हो, क्योंकि मैं थक बहुत जाती थी. एंड इट्स वेरी नेचुरल, तो थकान हो जाती है. एंड ये थकान डेफिनेटली फैमिली के केयर के ऊपर इसका असर होता है, क्योंकि अब आप देखिए, सिर्फ क्लासेस का ही आप ले लीजिए, अगर ज़्यादा कोर्सेज ले लिए, ज़्यादा क्लासेस अगर ले लिए, तो फिर ये हो जाता है कि कहीं ना कहीं बच्चे सफ़र होने लगते हैं या कहीं ना कहीं फैमिली सफ़र होने लगती है, और फिर अगर आप फुल टाइम वर्क ले लें तो इससे क्या हो जाता है, बच्चों के और फैमिली का ख्याल रखने में ये बीच में आ सकते हैं. फिर इंडिपेंडेंट वाइफ्स, अगर आप देखेंगे कि हम कितना भी कर ले, कितना भी कह ले, कितना भी सोच ले, जब बीवी इंडिपेंडेंट हो जाती है तो भले ही बीवी की तरफ से ना हो लेकिन शौहर की तरफ से ये बात आ जाती है. मैं इसका एग्जांपल आपको देती हूँ कि वो क्यों आती है और कैसे आती है. अब आप देखिए कि अगर आपके पास आपके दो बच्चे हैं, मेरे दो बच्चे हैं, जो एक 20 साल की है और एक जो है बिल्कुल छोटा 1.5 साल का है, तो जब 20 साल वाली बच्ची कुछ कहती है तो मैं मतलब एक नेचुरली खुद ही मेरे मुंह से निकल जाता है, हाँ तुम बहुत बड़े हो गए भाई, तुम मेरी बात क्यों सुनोगे. लेकिन वो उतना ज़िद नहीं करती जितना छोटा 1.5 साल वाला ज़िद करता है. उसके ज़िद करने पर भी मुझे ये होता है कि ये तो छोटा है, ये नासमझ है, ये जो है मेरे ऊपर डिपेंडेंट है. तो जब इंडिपेंडेंट बच्चे हो जाते हैं तो माँ बाप क्या करते हैं कि उनको बड़े हो गए, क्यों समझोगे, क्यों नहीं, क्यों हमारी बात सुनोगे, ये दिमाग में खुद ब खुद बात आ जाती है. लेकिन जो डिपेंडेंट बच्चे होते हैं उनके लिए केयर, कंसर्न, फीलिंग ये डिफरेंट होती है. सिमिलरली जो इंडिपेंडेंट वाइफ होती है उनके लिए नेचुरली ये, जब एक माँ बाप, आप देखिए माँ बाप से ज़्यादा तो कोई किसी को नहीं चाह सकते, नहीं माँ बाप के लिए बच्चों के लिए जो मोहब्बत होती है वैसी मोहब्बत तो किसी और को नहीं हो सकती है. तो जब माँ बाप अपनी औलाद जो बड़े हो गए उनको ये कहते हैं कि हाँ भाई तुम इंडिपेंडेंट हो गए हमारी क्यों मानोगे, जबकि वो बच्चा नहीं करता है, ये नेचुरली एक बात आ जाती है. तो जब औरत इंडिपेंडेंट हो जाती है तो नेचुरल फीलिंग मर्द के अंदर आ जाती है कि हाँ भाई तुम तो इंडिपेंडेंट होगी, तुम क्यों मेरी बात सुनोगी. और जब कोई डिपेंडेंट होता है तो जो फीलिंग एक डिपेंडेंट बच्चे के लिए हमारे अंदर केयर कंसर्न होती है, सेम वही फीलिंग एक डिपेंडेंट वाइफ के लिए हस्बैंड को होती है. ट्राई टू अंडरस्टैंड दिस, मैं क्या कहना चाह रही हूँ, ट्राई टू अंडरस्टैंड दिस. वो सेम फीलिंग जो है एक मर्द को अपनी बीवी के लिए होती है. कहना मुराद ये है यहाँ पर कि स्टे एट होम वाइफ अगर होती है तो हस्बैंड एंड वाइफ में जो रिलेशन होता है वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है व्हेन कंपेयर्ड टू एक इंडिपेंडेंट वाइफ से. और फिर से मैं कहना चाहती हूँ कि आई एम जस्ट जनरली स्पीकिंग, कुछ जो है एक्सेप्शनल केसेस हो सकते हैं, बट मोस्ट ऑफ़ द फैमिलीज़ जो स्पेशली मेरे पास काउंसलिंग के लिए आते हैं या जो भी मैं आसपास में देखती हूँ और एक्सपीरियंस करती हूँ, मोस्ट ऑफ़ द फैमिलीज़ में ये बात होती है. देन वुमेन आर अट्रैक्टिव, मर्द और औरत में कौन ज़्यादा अट्रैक्टिव है आप मुझे ये बताइए, मर्द अट्रैक्टिव है कि औरत अट्रैक्टिव है. डेफिनेटली एवरीबडी विल से कि औरत जो है अट्रैक्टिव है, मर्द औरत से जल्दी, और फिर इसके अलावा पे वुमेन आर मोर अट्रैक्टिव, एंड इसके अलावा पर मर्द औरत से जल्दी अट्रैक्ट होता है बनिस्बत औरत मर्द से अट्रैक्ट होने के. ठीक है, जैसे अगर 10 मर्द जो है जल्दी औरत से अट्रैक्ट होने वाले, तो बहुत कम केसेस में ऐसा होता है कि औरत मर्द से अट्रैक्ट हो. मैं औरत अपने आप को जल्दी संभाल सकती है,
इसलिए अल्लाह ताला ने, देखिए आप, अल्लाह मर्द औरत से बहुत जल्दी अट्रैक्ट होता है, उसकी खूबसूरती से, उसके तैयार होने से, उसके क्या कहते हैं हम, उसके नखरों से या वॉट एवर. तो इसलिए अल्लाह ताला ने औरत को अपने शोहर के लिए सजने संवरने तैयार होने खूबसूरत दिखने का हुक्म दिया है. अब आप देखिए इसको भी एक पॉजिटिव उससे देखिए आप, कि अब कोई सोचते हैं क्यों हम मर्द के लिए तैयार हो, क्यों हम मर्द के लिए, लेकिन अल्लाह ताला ने मर्दों को अपने तरफ अट्रैक्ट करके अपनी बात मनवाने या फिर अपने लिए, जो बहुत सारी इसमें पॉजिटिव चीज़ें हैं, मैं एक वो बता रही हूँ कि अल्लाह ताला ने शौहर क्योंकि जल्दी अट्रैक्ट होता है, इस वजह से औरत को सजने संवरने तैयार होने और खूबसूरत दिखने का हुक्म दिया है. अब जेवर कपड़े तो खूबसूरती है ही है, लेकिन हम बहुत बार ये भूल जाते हैं कि जेवर और कपड़ों के अलावा पर एक्सप्रेशंस, स्माइल, अखलाक, ये भी जो है अट्रैक्शन और ये भी जो है सजावट में आएंगे. इसलिए बेहतरीन औरत की सिफात जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई तो क्या कहा, जब नज़र पड़े तो दिल खुश कर दे, यानी एक बेहतरीन औरत वो होती है जो नज़र पड़े तो खुश कर दे. अब यहाँ पर फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल, जैसे कि मैं आप लोगों को बताई, वी विल बी डिस्कसिंग मेनी टॉपिक्स रिलेटेड टू सेक्स, सेक्सुअल इंटरकोर्स एंड इंटीमेसी. इस वजह से जो है इस कोर्स को मैंने कहा था कि आपको, या फिर इन लेक्चर्स को जब सुने तो ये प्लग्स लगाकर सुने. यहाँ पर मैंने आप लोगों से आज फिज़िकल डिफरेंसेस डिस्कस किए, तो उसके बाद नेक्स्ट क्लास में, नेक्स्ट सेशन कितनी देर का सेशन हो, लेट मी चेक. नेक्स्ट सेशन में इंशा 43 मिनट्स का हो गया, चलो मैं यहाँ पर एंड करती हूँ आज का सेशन. तो नेक्स्ट सेशन में हम लोग सेक्सुअल डिफरेंसेस को लेंगे, तो इस वजह से सेक्सुअल बिहेवियर में क्यों डिफरेंसेस है वो हम लेंगे इंशाल्लाह ताला, और क्या इस डिस्कशन को हमें करना चाहिए और किन हुदूद में करना चाहिए वो हम इंशाल्लाह नेक्स्ट सेशन में लेंगे. आज का सेशन मैं यहीं एंड करती हूँ.